जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। छात्र एकता जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। कर्मी को फांसी देना होगा देना होगा। अरे नरेंद्र मोदी है, ममता बनर्जी है। AIYF के राष्ट्रीय कार्यकारिणी सदस्य साथी शंभू देवा जी हैं, ये आपको अपनी दो बातें रखेंगे और आप इस घटना से अवगत कराएंगे। साथी शंभू देवा। जब से बीजेपी की सरकार आई है, देश में बलात्कार बढ़ गया है। हमारी माँ बहन कहीं पे भी सुरक्षित नहीं है। आप जानिए कि मुजफ्फरपुर में एक नाबालिग लड़की के साथ बलात्कार होता है, उसके प्राइवेट पार्ट में चाकू से घोंपा जाता है। इतना जघन्य अपराध होता है। और बंगाल में वहां पर आप देख रहे होंगे कि किस तरह से डॉक्टर के साथ, जो भगवान का रूप कहलाता है, जो जिंदगी, जो कि अंग्रेजों से हम लोग को आजादी मिली जरूर, लेकिन चोर चुक्के लफंगों बलात्कारियों से हम लोग को आजादी नहीं मिली, जिसको लेकर हम लोग बेगूसराय जिला के ग्राम देवना से और हमारे पार्टी के AIYF के सभी साथियों ग्राम वासियों की तरफ से हम लोग अपनी माँ बहन बेटियों के लिए आवाज उठाने का काम किए। साथियों, आप जान रहे हैं 14 अगस्त को कोलकाता में नर्सिंग जो MD थी, ट्रेनिंग पीरियड में दरिंदों ने किस बेरहमी से बलात्कार किया और उसके बाद उनके दोनों जांघों को बेरहमी से काटा गया, उनकी आंख को फोड़ा गया, बेरहमी से बलात्कारी भी हुई और उन्हें मौत के घाट उतारा गया। लेकिन अब तक 7-9 तकरीबन थे, उसमें एक की गिरफ्तारी हुई। इसलिए मोदी सरकार गिरफ्तारी करे, क्योंकि मामला को शांत बनाने में लगे हैं। कहीं न कहीं बीजेपी सरकार ममता बनर्जी मिली हुई नजर दिख रही है इस घटना में। दूसरी घटना मुजफ्फरपुर में हुई। आप जान रहे हैं वो छात्र 9वीं कक्षा की थी और 14 वर्ष की तकरीबन थी। वो स्कूल गई, स्कूल से आई, लेकिन उसके माँ और पिता दोनों को खूब टॉर्चर किया गया। टॉर्चर के बावजूद उसे उठाकर बेरहमी से उसको अंग शरीरों पे इतने वार हुआ, मतलब बता नहीं सकते, इतनी गंदी जगहों पे वार हुआ और उसे दुष्कर्म करके मार के नदी में तुमको देना होगा। अरे मुजफ्फरपुर में 9वीं क्लास छात्र का बलात्कारियों को फांसी दो। जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। छात्र एकता जिंदाबाद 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 जिंदाबाद।